अस्सलामुअलैकुम। जैसे कि जानते हैं, मैं आपका दोस्त मुबशिर। आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेके आया हूँ जिसके अंदर मैं आपको रिव्यू करवाऊँगा। सुजुकी रिव्यू करवाऊँगा 150 GS 150 सुजुकी मैं आपको रिव्यू करवाऊँगा। जो भाई मेरे चैनल पे न्यू है, जिन्होंने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया, वो मुझे सब्सक्राइब करते हैं, बेल के बटन पर हल्का सा पुश करते हैं, जो कि तमाम माल आने वाली वीडियो मेरी आप सब भाई तक आ सके। जो इस भाई को मेरी वीडियो अच्छी लगे वो भाई मुझे टैक्स भी कर सकता है और कमेंट्स में नंबर वगैरह भी ले सकता है। अभी मैं आपको रिव्यू करवा रहा हूँ सुजुकी 150। अस्सलामुअलैकुम। जैसे कि मैं बता रहा था, मैं अभी आपको सुजुकी 150 GS रिव्यू करवाऊँगा, जो 150 सीसी है, 5 गियर। ये देखें जी, ये सुजुकी 150 है, 5 गियर है। ये बाइक बहुत ही कंफर्टेबल गाड़ी है, सीट भी कंफर्टेबल है, पीछे बैक कैब है, बहुत प्यारी बनी हुई है, खूबसूरत गाड़ी है। नंबर भी बहुत प्यारा लगा है, 965 लगा हुआ नंबर, 3 डिजिट में है। ये देखें, इसका इंजन भी जेन्युइन, अभी तक इंजन भी नहीं खुला हुआ। जो भाई शौक रखते हैं सुजुकी 150 का, वो मेरी ये वीडियो देख के कमेंट्स वगैरह करके शॉप का पूछ के बाइक विज़िट कर सकते हैं, देख सकते हैं। अभी मैं आपको इस साइड से रिव्यू करवाऊंगा। ये देखें जी, टोटल जेन्युइन है, अपने सामान में है सारी बाइक और न्यू है। ये देखें, जिस भाई को ये बाइक चाहिए हो वो शॉप पे आके देख भी सकता है। फ्रंट पे देखें, ये गोल मीटर लगे हैं ऐसे, इसके जेन्युइन शीशे भी लगे हैं ऐसे बाइक को, जो पीछे से आते हैं कंपनी से। ये देखें इस साइड से, जेन्युइन इंजन है, अपने शाइन में है, जेन्युइन शाइन में है। ये शादी और लाइरिम नहीं है बाइक। ये देखें, इस बाइक को भी ये चाहिए हो, टोटल जर्मन मॉडल, वो ले सकता है। लेकिन जर्मन चली हुई है सारी, इसके जर्मन अपने शीशे लगे हुए हैं ऐसे बाइक।